ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਉਦਮ ਕਰੋ ਵਡਭਾਗਿਓ, ਸਿਮਰੋ ਹਰ ਹਰ ਰਾਏ। ਉਦਮ ਕਰੋ ਵਡਭਾਗਿਓ, ਸਿਮਰੋ ਹਰ ਹਰ ਰਾਏ। ਨਾਨਕ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਨਾਨਕ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਦੁਖ ਦਰਦ ਭ੍ਰਮ ਜਾਏ। उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए। ये पवित्र वचन पंचम गुरुदेव श्री गुरु अर्जन देव जी द्वारा राग आसा में रचित हैं और श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के अंक 456 पर शोभायमान है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज, कृपा करो गुरुदेव, कृपा करो गुरुदेव। आप अपने इन पवित्र वचनों की विचार करवा लो। तेरी शरण मेरे दीन दयाला, हे दीनों पे दया करने वाले मेरे प्रभु, मैं तेरी शरण आया हूँ। तेरी शरण मेरे दीन दयाला। सुख सागर मेरे गुरु गोपाला, हे सुखों के सागर गुरु गोपाला, सृष्टि के सबसे बड़े प्रतिपालक, कर कृपा नानक गुण गावे। राखो शरम अषाढ़ी जियो। कृपा करो नानक आपका दास आपके गुण गा पाए। राखो शरम अषाढ़ी जियो। लाज रख लो मुझे काम आदि विकारों में पतित होने से बचा लो। तेरी शरण मेरे दीन दयाला, सुख सागर मेरे गुरु गोपाला, कर कृपा नानक गुण गावे। राखो शरम अषाढ़ी जियो। हमारी लाज रख लो। कर कृपा नानक गुण गावे। राखो शरम अषाढ़ी जियो। तेरी शरण मेरे दीन दयाला, सुख सागर मेरे गुरु गोपाला, कर कृपा नानक गुण गावे। राखो शरम अषाढ़ी जियो। सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। श्लोक। उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। हे वडभागियो, उस हर राय का सिमरन करते रहो। हरि राय सारी सृष्टि का राजा, सारी सृष्टि के राजा हरि का सिमरन करते रहो। उसके सिमरन का सदा ही उद्यम करते रहो। उदम करो, उद्यम करो। उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए। नानक जिस सिमरत, जिस परमात्मा का सिमरन करने से सब सुख होवे, सुखों के समूह प्राप्त होंगे। दुख दर्द भ्रम जाए, दुख दर्द दूर होंगे, भ्रम मिट जाएगा जो भ्रम प्रभु सिमरन से दूर रखे हुए था। नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए, दुख दर्द मिट जाएंगे। और ये भ्रम माया वाला भ्रम कि माया में ऐसे सुख हैं जो सदा साथ निभाएंगे। माया के सुख प्राप्त हो गए तो हमारा ये जन्म सफल हो गया, ये भ्रम दूर हो जाएगा। यदि जो सृष्टि का सबसे बड़ा प्रतिपालक है, जो सृष्टि का सबसे बड़ा राजा है, परमात्मा सृजनहार है, यदि उसके नाम सिमरन का उद्यम करोगे तो आप बड़े भाग्यों वाले कहलाओगे। जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए। उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए। छंत। नाम जपत गोबिंद न अलसाइए। भेटत साधु संग जमपुर नह जाइए। नाम जपत गोविंद न अलसाइए। हे वडभागियो, गोविंद
सृष्टि का पालनहार परमात्मा का नाम जपने में कभी भी आलस्य नहीं करना चाहिए। नाम जपत गोविंद न अलसाइए, भेटत साधु संग जमपुर न जाइए। भेटत साधु संग, गुरु की संगत से भेंट होना और उस संगत में प्रभु नाम जपने का चाव बन जाना और फिर नाम जपने में कभी ना अलसाना, ऐसे प्राणी का जमपुरी से वास्ता नहीं पड़ता। नाम जपत गोविंद न अलसाइए, भेटत साधु संग जमपुर न जाइए। दुख दर्द ना भव व्यापै, नाम सिमरत सद सुखी। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभु मन मुखी। दुख दर्द ना भव व्यापै, नाम सिमरत सद सुखी। जब नाम जपने में साधु संग की बरकत से प्राणी कभी अलसाता नहीं है। भेटत साधु संग, नाम जपत गोविंद न अलसाइए, भेटत साधु संग जमपुर न जाइए। जब साधु संग की बरकत से, गुरु की शरण में जाने की बरकत से प्राणी कभी अलसाता नहीं है नाम जपने में, और नाम जपने वाले के मन पर कोई दुख दर्द अपना जोर नहीं डाल सकता, हावी नहीं हो सकता। और नाम में आत्मिक आनंद है, प्राणी सद सुखी सदा सुखी रहता है। दुख दर्द ना भव व्याप है, किसी प्रकार का भय व्यापना। नाम सिमरत सद सुखी, जो नाम सिमरन करता है वो तो सदा ही सुखी रहता है, सदा ही आत्मिक आनंद में रहता है। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभ मनमुखी। कोई सांस नाम से खाली ना जाए। गुरु से, प्रभु से ऐसी प्रार्थना कर कि ये अवस्था बने कि सांसों के साथ नाम सिमरन भी चलता रहे। साध तेरे की जाचना, विसर न सास की रास। हमेशा परमात्मा के समक्ष ये याचना करते रहो कि हे प्रभु, मैं तो तेरा छोटा सा सेवक हूँ, साध तेरे की जाचना, मेरी तो ये याचना है। विसर न सास की रास। सांस गिरास, कोई सांस लेते हुए, कुछ खाना भोजन करते हुए मैं किसी भी क्षण तुझे विसारूं नहीं। साध तू कृपा करेगा तभी ये अवस्था बनेगी। साध तेरे की जाचना, विसरना सास गिरास। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभ मनमुखी। हर सांस के साथ हरि को आराधन कर। उस प्रभु का मन में ध्यान कर और साथ संगत में बैठ के मुख से उच्चारण कर, सो प्रभु मनमुखी। सास सास आराध हर हर ध्याइए। हर सांस के साथ हरि के चरणों में ध्यान बना रहे, नाम सिमरन चलता रहे। सो प्रभु मनमुखी, मन में ध्यान चलता रहे और जब साथ संगत में बैठने का अवसर मिले तो मुख से उच्चारित किया जाए। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभु मनमुखी। उस प्रभु का मन में सदा ही ध्यान कर और मुख से उच्चारण कर, साथ संगत में बैठ के। दुख दर्द ना भव व्यापै, नाम सिमरत तो सद सुखी। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभु मनमुखी। कृपाल दयाल रसाल गुणनिध, कर दया सेवा लाइए। नानक पयंपै चरण जंपै, नाम जपत गोविंद न अलसाइए। कृपाल दयाल रसाल गुण निध, कर दया सेवा लाइए। रसाल परमात्मा
रसों का स्रोत है। परमात्मा का नाम जपने से ऐसा प्रतीत होता है कि हमने सारे ही रस भोग लिए। रसाल, कृपाल दयाल परमात्मा सदा कृपा करता है, दया का घर है, गुणों का खजाना है, गुणनिधि है। हे कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि प्रभु, कर दया सेवा लाइए। मुझे कृपा करके अपनी सेवा में लगाओ। मुझ पे कृपा करो कि मैं आपके नाम सिमरन में लगा रहूं, मैं आपके गुण गाता रहूं। कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि, कर दया सेवा लाइए। नानक पयम पे चरण जंपे, नाम जपत गोविंद नय अलसाइए। कि यही प्रार्थना कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि के चरणों में करते रहो। पयम पे प्रणवत, नम्रता के साथ बेनती करते रहो, विनती करते रहो कि चरण जंपे, कि मैं सदा ही आपके चरण कमलों का जाप करता रहूं। कि कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि, कर दया सेवा लाइए। सदा ही ये प्रार्थना करते रहो कि पयम पे चरण जंपे, हे परमात्मा मैं आपके चरणों में पढ़ के विनती करता हूँ कि सदा ही मैं आपके चरण कमलों का जाप करता रहूं। ये प्रार्थना भाई सदा ही परमात्मा के चरणों में करो और नाम जपत गोविंद ना अलसाइए। ये प्रार्थना करते रहो और नाम जपने में कभी भी अलसाओगे नहीं। कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि, कर दया सेवा लाइए। नानक पयम पे चरण जंपे, नाम जपत गोविंद नय अलसाइए। नाम जपत गोविंद नय अलसाइए, भेटत साधु संग जमपुर न जाइए। दुख दर्द ना भव व्यापै, नाम सिमरत सत सुखी। सास सास आराध हर हर, ध्याय सो प्रभ मनमुखी। कृपाल दयाल रसाल गुणनिधि, कर दया सेवा लाइए। नानक पयम पे चरण जंपे, नाम जपत गोविंद नय अलसाइए। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश, भरम अंधेर विनाश, भरम अंधेर विनाश, ज्ञान गुर अंजना। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। निरंजना माया का मोह रूपी अंजन, माया के मोह रूपी अंजन से जो विहीन है परमात्मा, उसे परमात्मा कहते हैं। जिस परमात्मा के ऊपर माया के मोह का अंजन नहीं है, माया के मोह रूपी कालिक नहीं है, निरंजन है। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। निरंजन परमात्मा का नाम पावन है, पवित्र है। यदि कोई विकारों काम क्रोध लोभ मोह अहंकार में पतित है, डूबा हुआ है, और निरंजन का नाम जपने में लग जाता है तो वो पुनीत हो जाता है। पावन नाम निरंजना। निरंजन का नाम पवित्र है जो पतितों को पुनीत बना देता है। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। कामादिक विकार तो दूर हो ही जाते हैं, साथ ही साथ शुभ गुण समाहित हो जाते हैं और उस पतित विकारों में पतित की गिनती पवित्र आत्माओं में
होने लगती है। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुर अंजना। ज्ञान गुर अंजना, गुरु की दी हुई आत्मिक जीवन की सूझ, आत्मिक जीवन की सूझ ज्ञान। गुरु की दी हुई आत्मिक जीवन की सूझ एक ऐसा अंजन है, एक ऐसा सुरमा है जो मन पर छाए भ्रम रूपी अंधकार का नाश कर देता है। भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुरु अंजना। ये ज्ञान रूपी अंजन जब मन रूपी आँखों में डाला जाता है तो जो भ्रम मन पर छाया हुआ है, जिसके कारण अज्ञान रूपी अंधकार है, उसका विनाश हो जाता है, ज्ञान का प्रकाश होता है, आत्मिक जीवन प्राप्त होता है, विकार कामादिक विकार मिटे और दैवी गुण प्रकट हुए गुरु द्वारा दिए आत्मिक जीवन के कारण, नाम जपने के कारण। गुरु द्वारा आत्मिक जीवन मिला, नाम जपा गया। नाम पतितों को पुनीत करता है। जहाँ विकार थे वहाँ शांति, प्रेम, दया, करुणा, सत्य, ज्ञान ये सब प्रकट हो जाते हैं। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश। मन रूपी आँखों पर जो भ्रम रूपी अंधेरा छाया हुआ है, भ्रम रूपी अज्ञान छाया हुआ है, जब गुरु का ज्ञान रूपी सुरमा पड़ता है मन रूपी आँखों में, तो इस अंधेरे का विनाश हो जाता है। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुरु अंजना। गुरु ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, जल थल महियल पूरया, एक निमक जाके हृदय बसया, मिटे तिसय विसूरया। गुरु ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, जल थल महियल पूरया। गुरु का दिए ज्ञान रूपी अंजन, गुरु का दिया ज्ञान रूपी अंजन ये समझ पैदा कर देता है कि परमात्मा निरंजन निर्लेप होते हुए सबके अंदर है, लेकिन माया के मोह फिर भी वखरा है, अलग है। माया के मोह से निर्लेप है, निरंजन होते हुए भी जल, धरती, जल, थल और महियल, जल, थल और आकाश सब जगह व्यापक है, सब जगह मौजूद है, पूर्ण रूप से भरपूर है। गुरु ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, गुरु का दिया ज्ञान रूपी सुरमा जब मन की आँखों पर पड़ता है, मन की आँखों में पड़ता है, तो ये समझ आ जाती है कि प्रभु जो निरंजन है, पूरी तरह से माया के मोह से निर्लिप्त है, वो जल, थल और भरपूर सब जगह है। प्रभु माया के मोह से पूरी तरह से निर्लिप्त है। माया रूपी अंजन उसे छू नहीं पाता, लेकिन फिर भी जल, थल, महियल हर जगह के प्राणी तो माया में ही डूबे हुए हैं। उन प्राणियों के अंदर भरपूर है, निरंजन होते हुए भी। गुरु ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, जल थल महियल पूरया, एक निमख जाके हृदय बसया, मिटे तिसय विसूरया। जिसके हृदय में जल थल महियल पूरया निरंजन एक निमख एक क्षण भर के लिए भी, एक पलक झपकने बराबर समय के लिए भी बस जाता है, उसके सारे विसूरे मिट जाते हैं। विसूरे चिंता फिकर, एक निमख जाके हृदय बसया, एक क्षण भर के लिए भी ये निरंजन प्रभु जो जल थल महियल पूरया है,
एक क्षण भर के लिए, एक निमक के लिए भी जिसके हृदय में बस जाता है, मिटे तिसै विसूरया। उसकी सारी चिंताएं, फिक्र मिट जाते हैं, वो तो सदा आत्मिक आनंद में रहता है। नाम में ऐसा आत्मिक आनंद है, एक क्षण के लिए मन में बस गया तो सदा नाम सिमरन की चाहत है, सदा ही उसी आत्मिक आनंद में रहने की चाहत बनी रहती है। और जब परमात्मा का नाम मन में है, सदा के लिए नाम मन में बस गया, क्योंकि एक क्षण का बसने का अर्थ है कि सदा के लिए ही बस गया, तो मिटे विसूरया, सारे ही चिंताएं फिक्र खत्म हो गए, आत्मिक आनंद सदा ही है। गुर ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, जल थल में जल पूरया, एक निमक जाकर हृदय बसया। मिटे तिसै विसूरया, अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भवभंजना, नानक पयम पे चरण जंपे, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भवभंजना। अगाध बोध, परमात्मा का ज्ञान अथाह है, अथाह बोध है, उसका ज्ञान अथाह है। समर्थ स्वामी, कुछ भी करने में समर्थ है। जितने भी प्राणी अगाध बोध समर्थ स्वामी परमात्मा का नाम जपते हैं, सर्व का भवभंजना, उन सभी के भय का भंजन हो जाता है, उन सभी के सारे ही भय मिट जाते हैं। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भवभंजना, सबके भय को भंजन करने वाला स्वामी है ये अगाध बोध समर्थ स्वामी। नानक पयम पे चरण जंपे, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। नानक पयम पे, नानक प्रणवत है, विनती करते हुए उसके चरण जंपे, चरणों का ध्यान करते हुए कहता है कि पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। उसका नाम आत्मिक जीवन की ओर से मरे हुओं को आत्मिक जीवन देकर जीवित कर देता है, पतितों को पुनीत कर देता है। इसलिए हे भाई, मैं तेरे चरणों में विनती करता हूँ कि सदा ही परमात्मा के चरण कमलों का जाप कर। नानक पयम पे, हे भाई, मैं तेरे चरणों में सदा ही विनती करता हूँ, मैं तेरे चरणों में विनती करता हूँ कि चरण जंपे, के परमात्मा के चरण कमलों का जाप किया कर, क्योंकि अगाध बोध समर्थ स्वामी सर्व का भवभंजना, वो तो जो भी उसका सिमरन करता है उसका भय भंजन कर देता है। तो तेरे भी भय का भंजन हो जाएगा, तू भी पावन हो जाएगा, पतित तू भी पुनीत हो जाएगा। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भवभंजना, नानक पयम पे चरण जंपे, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुरंजना। गुरु ज्ञान अंजन प्रभ निरंजन, जल थल मैयल पूरया। एक निमक जाकर हृदय बसया, मिटे तिसै विसूरया। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भवभंजना, नानक पयम पे चरण जंपे, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। नाम जपत गोविंद नै अलसाइये, भेटत साधु संग जमपुर न जाइए। दुख दर्द ना भव व्यापै, नाम सिमरत सत सुखी। सास सास आराध हर हर, ध्याये सो प्रभ मनमुखी। कृपाल दयाल रसाल गुणनिध कर दया, सेवा लाइए। नानक पयम पे चरण जंपे, नाम जपत गोविंद न अलसाइये। पावन पतित पुनीत, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना, भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुरु अंजना। भरम अंधेर विनाश ज्ञान गुरु अंजना। गुरु ज्ञान अंजन
प्रभ निरंजन जल थल मैयल पूरया, एक निमख जाकर हृदय बसया, मिटे तिसय विसूरया। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सरब का भव भंजना, नानक पयम पै चरण जमपै, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। इसलिए उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। ये श्लोक शुरू में पढ़ा गया था और ये अंत में भी लागू होता है। इसलिए उदम करो वडभागियो, सिमरो हर हर राय। नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, नानक जिस सिमरत सब सुख होवे, दुख दर्द भ्रम जाए। पावन पतित पुनीत, लास्ट की आखिरी दो पंक्तियां पढ़ लेते हैं। पावन पतित पुनीत, अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भव भंजना। अगाध बोध समर्थ स्वामी, सर्व का भव भंजना। नानक पयम पै चरण जमपै, पावन पतित पुनीत नाम निरंजना। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।